तो फ्रेंड्स आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% तक कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ दोस्तों, चाहे आपके पास दुनिया के कोई भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो, अगर उस फ़ोन का जो आवाज़ है ना वो बहुत ही कम आता है, जब भी आप कोई पिक्चर देखते हैं, कोई भी सॉन्ग सुनते हैं, या जब भी किसी से कॉल पे बात करते हैं, तो यहाँ से भी स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम आता है। तो आज मैं आपको दो तरीका बताने जा रहा हूँ। इन दोनों तरीका को अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो बड़ी आसानी से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% तक बढ़ा सकते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि हम अपने फ़ोन में नया नया स्पीकर ही डलवाए हैं। ठीक है, तो वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखना है। अब चलेगा जी, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो मैं आपको दो तरीका बताऊंगा, इन दोनों तरीका को सक्सेसफुल होने के लिए आपको सबसे पहले एक और तरीका अपनाना होगा अपने फ़ोन में। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल के गूगल को ओपन कर लेना होगा। ठीक है, जब गूगल ओपन हो जाएगा तो गूगल में आपको सर्च करना है मोबाइल डस्ट क्लीनर। ये लिखा आप सर्च कीजिएगा, ये एप्लीकेशन आ जाए यानी ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा इस तरह से। ठीक है, वेबसाइट ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे वाइब्रेट लिखा हुआ है, इस वाइब्रेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ये जो मोबाइल है, ये अगर नीचे में स्पीकर है तो आपको नीचे में इस तरह से मोबाइल रखना है। ठीक है, अगर ऊपर में स्पीकर है तो वो इस तरह से रखना है, मतलब जिधर स्पीकर उधर नीचे की तरफ मोबाइल को रखना है। तो यहाँ पे हम वाइब्रेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। ठीक है, और यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब ये स्टार्ट हो चुका है और मेरा मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है और ये मोबाइल को हम सीधा रख दिए हैं। अब इससे होगा क्या कि मेरे फ़ोन के स्पीकर में जो भी डस्ट होगा, जो भी यहाँ पे गर्दा पड़ा होगा, जो भी पानी पड़ा होगा, वो सारा डस्ट यहाँ पे क्लीन हो जाएगा सबसे पहले, ताकि मेरे फ़ोन में कहीं से कोई आवाज़ रुके ना। ठीक है, तो ये करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसको क्या करते हैं, हम 100% होने देते हैं। जब ये 100% हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा और आपके स्पीकर से जितना सारा डस्ट होगा, जितना सारा पानी का कचरा होगा, वो सारा का सारा स्पीकर से निकल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे 100% हो चुका है और ये सारा कचरा यहाँ से निकल चुका है। ठीक है, मेरे फ़ोन के स्पीकर से जो भी कचरा रहा होगा वो सारा निकल चुका है। अब मैं आपको जो दो तरीका बताने जा रहा हूँ, उस तरीका को फॉलो कीजिएगा, तब जाकर के काम करेगा। तो पहला जो तरीका है ना, वो दोस्तों आपको मोबाइल के सेटिंग में ही मिल जाएगा। आपको मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशन सभी फ़ोन में दिया हुआ रहता है। साउंड एंड वाइब्रेशन सभी के फ़ोन में ये सेटिंग दिया हुआ रहता है। वहाँ पे जाइएगा, नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। और देन यहाँ पे लिखा हुआ है एडेप्ट साउंड, इसको ऑन करना है। इसको ऑन कीजिएगा। यहाँ से ऑन करने का दोस्तों यहाँ पे 3 ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पे एक तरह से 300%, 600% और यहाँ पे ओवर 600% से ऊपर यहाँ पे स्पीकर का आवाज़ दिया हुआ है। तो आपको इस पर डाल के एक बार चेक कर लेना है, आवाज़ को बढ़ा के इस पर आपको डाल के एक बार और चेक कर लेना है कि मेरे फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ कितना बढ़ रहा है। यहाँ पे 60% कर दीजिएगा। देन उसका दोस्तों एडेप्ट साउंड 4 है, इस पर क्लिक कीजिएगा। मीडिया एंड कॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, ताकि आप जब भी किसी से बात कीजिएगा कॉल पे तो यहाँ का आवाज़, और जब भी मूवीज वगैरह देखिएगा, कोई पिक्चर देखिएगा, गाना सुनिएगा, तो यहाँ का जो आवाज़ निकलेगा वो पूरा यहाँ पे 500% तक बढ़ जाएगा। ठीक है, ये पहला नंबर का तरीका था, ये पहला नंबर का सेटिंग था जिससे आप अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलिएगा ये सेटिंग मेरे फ़ोन में दिया हुआ नहीं है। तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको जो दूसरा तरीका बताने जा रहा हूँ, वो तरीका सभी के स्मार्टफोन में दिया हुआ है। अब ये जो दूसरा तरीका है ना, उसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। प्ले स्टोर से एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है, इसको आपको क्या करना है, अपडेट कर लेना है। अगर पहले से होगा तो, नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने का दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस
एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करना है। ठीक है, ओपन करने के बाद दोस्तों इसमें एक सेटिंग भी करना रहता है, वो ध्यान से देख लीजिए। पहले यहाँ पे लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा और यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी है, यहाँ पे सेटिंग है, तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाइएगा, यहाँ पे लिखा है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, इस वाले ऑप्शन पे जाइएगा। अब सारा खेल यहीं से शुरू होता है। आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कितना % बढ़ाना चाहते हैं ये पहले आप डिसाइड कर लीजिए, क्योंकि इसमें दोस्तों हो भी सकता है आपके मोबाइल का स्पीकर का आवाज़ फट भी सकता है। ठीक है, क्योंकि ज़्यादा बढ़ जाएगा तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक गाना को बजा लेना है। गाना बजाने का दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करके देख लेना है कि हमारे फ़ोन में आवाज़ कितना % तक बढ़ना चाहिए, कितना तक होना चाहिए। ये दोस्तों यहाँ पे 100% तक बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500 गुना प्लस अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आई होप दोस्तों जो मैं तरीका बताया हूँ इस वीडियो के अंदर, ये तरीका अगर आप भी फॉलो कीजिएगा तो आपके भी मोबाइल का आवाज़ 200% क्या 500% तक बढ़ जाएगा। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए।